हेलो एवरीवन, आप सबका कुक विद किचन में स्वागत है। तो आज हम बनाएंगे बेसन का हलवा और बहुत ही अच्छी तरीके से बनाएंगे और इससे आपकी जो भी खांसी जुकाम वाली प्रॉब्लम होगी वो भी इस हलवे से ठीक हो जाएगी। तो यहाँ पे देखिए हमने 1 गिलास पानी ले लिया है और इस पानी में हम डाल देते हैं एक हरी इलायची, वो भी उसको हम तोड़ के डालेंगे और इसमें इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। तो इस हलवे से क्योंकि बेसन की तासीर भी गर्म होती है और इसमें हम और भी चीज़ें डालेंगे। यहाँ पे देखिए मैंने 1 पिंच डाला है फूड कलर। अगर आपके पास फूड कलर ना हो तो इसकी जगह आप हल्दी डाल सकते हैं या आप केसर भी डाल सकते हैं अगर आपके पास है। तो नहीं है तो आप फूड कलर डाल सकते हैं। तो फ्रेंड, और इसमें हम ऐड करेंगे बहुत सारी चीज़ें, तो हम ऐड नहीं करेंगे, बहुत ही कम चीज़ों से बनाएंगे जो कि हर घर में आसानी से मिल जाता है। और यहाँ पे देखिए हमने अदरक लिया है 1 चम्मच और उसको हमने दरदरा कूटा है। ना ही हमें पीसना है और ना ही इसको ज़्यादा मोटा रखना है, बिल्कुल दरदरा करना है कि अगर हम इस पानी को छाने तो हमारी छलनी में आसानी से वो आ जाए और इसके जितने भी अंदर इसके फ्लेवर हैं वो सब बाहर निकल जाएं। तो यहाँ पे देखिए हमने 1 टुकड़ा लिया है गुड़ का। गुड़ को भी हमें इसमें डाल देना है और जब तक ये मेल्ट होता है और अदरक का फ्लेवर पानी में अच्छे से आता है तब हम चलते हैं और सारी चीज़ें तैयार कर लेते हैं। इसको हमें अच्छे से पका लेना है दोस्तों, क्योंकि हमें इसे जितनी भी हमारे अदरक गुड़ इस सब का फ्लेवर इस पानी में आ जाना चाहिए, क्योंकि हमें इस पानी को ही हलवे में ऐड करेंगे। तो देखिए धीरे धीरे हमारी गुड़ भी मेल्ट होने लगी है। अगर आपके पास गुड़ ना हो तो आप इसे चीनी से भी बना सकते हैं, पर अगर आप गुड़ से बनाएंगे तो जो मैंने खांसी जुकाम वाली बात बोली है वो इससे जल्दी ठीक हो जाएगी, क्योंकि गुड़ भी गर्म होता है और बेसन भी गर्म होता है। इन दोनों की तासीर गर्म होती है। तो इस तरीके के अगर आपकी काफ़ी दिन से प्रॉब्लम हो रही है, खांसी में नहीं ठीक हो रही है, तो ये नुस्खा आप लोगों का रामबाण है, इसलिए आप लोग घर पे ज़रूर ट्राई करें। तो यहाँ पे हमें पानी को खूब अच्छे से 4-5 मिनट के लिए पका लेना है, किसी अंदर की जितनी भी मिनरल्स हैं और जितने भी इसके गुण हैं वो सब पानी में अच्छे से आ जाए। तो यहाँ पे देखिए हमने इसको बंद कर लिया है। अदरक भी अच्छे से पक चुकी है और गुड़ भी हमारा मेल्ट हो चुका है। अब हमने ले लिया है एक पैन को हम गैस पे रख देते हैं। जैसे ही हमारा पैन गर्म होए हम उसमें डाल देते हैं 1 चम्मच देसी घी। देसी घी भी गर्म होता है। यही 3-4 टिप्स हैं जिसे आप फॉलो करोगे तो आपका हलवा बहुत ही अच्छा बनके तैयार होएगा। तो यहाँ पे देखिए धीरे धीरे हमारा घी भी मेल्ट होने लगा है। तो फ्रेंड ये देखिए मेल्ट हो चुका है। अब हम इसमें बेसन में एक और चीज़ मिलाएंगे जिससे हमारा हलवा और भी टेस्टी दानेदार बनकर तैयार होएगा। तो यहाँ पे देखिए हमने ये 4 चम्मच ले लिया है बेसन, छोटा चम्मच है ये। तो अब हम इसे भून लेते हैं। पहले हमें अच्छे से बेसन को भून लेना है, फिर हम इसमें एक सीक्रेट चीज़ मिलाएंगे जिससे हमारा हलवा दानेदार बनके तैयार होएगा। तो इसे हमें धीरे धीरे स्लो आंच पे ही हमें इसे भूनते जाना है। ये देखिए अब थोड़ी ही देर में देखेंगे कि हमारे बेसन का कलर चेंज हो जाएगा। बस इसे आपको 3-4 टिप्स है फ्रेंड, यही आप लोगों को फॉलो करने हैं। और यहाँ पे देखिए हमने इसको भून लिया है। ये देखिए बेसन को हमें पूरा अच्छे से पकाना है कि इसके अंदर का जो भी कच्चापन है वो निकल जाए। इसे आप चाहे बना के स्टोर करके भी रख सकते हैं और इसे आप दूध के साथ ले सकते हैं, पानी के साथ ले सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी रेसिपी है। तो यहाँ पे देखिए अब हमने इसमें 4 चम्मच डाल दिया है सूजी। अब हम सूजी को भी भून लेते हैं। यही है जिससे हमारी
हलवा दानेदार बन के तैयार होएगा। तो हमें अब सूजी को भी अच्छे से भून लेना है। अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। इससे ये होगा जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँगी उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास फ्रेंड पहुँच जाएगी। तो यहाँ पे देखिए अब हम इसमें भून लेते हैं। ये देखिए हमारा बेसन भी और सूजी भी भून चुका है। अब हम इसमें धीरे धीरे जो हमने पानी पकाया था उसको हम छान के इसमें ऐड कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से मैंने इसको छान लिया था और हम छान के इसको इस तरीके से ऐड इसमें कर देंगे, क्योंकि इसमें सारे फ्लेवर आ चुके हैं। तो उम्मीद करती हूँ ये छोटी सी रेसिपी आप लोगों को पसंद